हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और ये हमें फ़्लिपकार्ट से पार्सल रिसीव हो चुका है जिसकी हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आज। ये पार्सल मुझे रात में रिसीव हुआ और मैंने सोचा कि क्यों ना एक अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई जाए और आप लोगों को शेयर किया जाए। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग में प्रोवाइड कराई गई है हमें डिजिटेक की रिंग लाइट, जो कि मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। और इस पैकेज को ओपन करने के बाद इसमें हमें एक ट्राइपॉड, एक छोटा ट्राइपॉड, रिंग लाइट, फ़ोन स्टैंड मिला है, जिसे मैं आपके सामने पूरा बना के दिखाने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने पूरा बना लिया है और मेरी हाइट 5'6" है, फिर भी ये मुझसे बड़ा है, तो आप समझ ही सकते हैं इसकी हाइट कितनी होगी। ये बहुत ऊंचा है और ये एडजस्टेबल है, इसे आप छोटा बड़ा कर सकते हैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंग। छोटा ट्राइपॉड जो कि हमें रिंग लाइट के साथ मिला है, और मैं इसमें देख रही थी कि क्या इसकी हाइट और बड़ी हो सकती है, बट नहीं, ये इसी साइज़ का है। और जो ऊपर वाला पोर्शन आपको दिख रहा है उसमें रिंग लाइट लगती है, तो मैं आपको दिखाती हूँ इसमें रिंग लाइट अटैच करके।
जिससे हम लाइट को ऑन ऑफ करते हैं। और इस बटन से हम लोग लाइट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। माइनस से हम लोग लाइट की कैपेसिटी धीरे कर सकते हैं और प्लस से हम इसे तेज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और इस वाले बटन से हम लोग लाइट की कलर चेंज कर सकते हैं। इसमें 3 कलर है, वार्म येलो, वाइट एंड ब्लू। और गाइस, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं और आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर फर्दर नोटिफिकेशन। थैंक यू।